मतलब भाई इस बंदे ने अपने पैसे लगा के स्कूल क्या बनवा दी, लोगों ने स्कूल ही तुड़वा दी। देखो मसला क्या है कि मध्य प्रदेश के अब्दुल रहीम ने अपने गांव में खुद की सेविंग लगा के एक स्कूल बनवाई जो गरीब आदिवासी बच्चों के लिए थी। लेकिन वहां के कुछ लोगों से हजम नहीं हुए और उस स्कूल को ही तुड़वा दिया। मतलब आप मानोगे नहीं, इस बंदे के पास जमीन के सारे डॉक्यूमेंट होने के बावजूद भी लोगों ने एसडीएम से अपील करके पूरी स्कूल ही तुड़वा दी। और सिर्फ इसने बार बार यही सफाई दी कि मैं गरीब बच्चों को पढ़ाने के लिए स्कूल बना रहा था। अगर बच्चों को पढ़ाना गुनाह है तो फिर सही काम बचा ही क्या है।